हेलो फ्रेंड्स, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। यार काफी सारे बच्चे मुझसे ये पूछ रहे हैं कि सर एक बात बताओ, इस वाले आईएम में जाने के लिए मुझे कैट में कितनी परसेंटाइल चाहिए, इस वाले आईएम में जाने के लिए मुझे कितनी परसेंटाइल चाहिए, यहाँ पे एकेडमिक्स का कितना रोल है, यहाँ पे वर्क एक्स का कितना रोल है। तो आज मैंने आपके लिए एक पूरी कंपाइल्ड लिस्ट बना दी है जिसमें मैं सारे के सारे आईएम्स के बारे में एक एक करके डिस्कस करूंगा। भाई परसेंटाइल कितना चाहिए, 10-12 का कितना वेटेज है, ऐसे करके मैं डिस्कस करूंगा। बाकी अगर आपको कोई भी और वीडियो मुझे बतानी हो कि भाई इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप यार मुझसे बता सकते हो। भाई मेरा कॉन्टैक्ट नंबर डायरेक्ट है 9958937705। इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप भेज सकते हो। भाई कॉल मैं सारे रिसीव नहीं कर पाता हूँ, आप मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप कर दोगे तो मैं रीड कर लूंगा और उस पर मैं वीडियो बना दूंगा। ठीक है, तो माय नेम इज सौरभ कोठारी। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस व्हाट परसेंटाइल इज रिक्वायर्ड फॉर ईच ऑफ द आईएम्स। सो लेट्स स्टार्ट करने से पहले भाई आपको पता है हमारा कैट का पेन ड्राइव कोर्स लॉन्च हो चुका है। जो भी बच्चे 2018 और 2019 टारगेट कर रहे हैं वो पूरा का पूरा कोर्स ले सकते हैं। इसमें एक एक चीज अपडेटेड है। भाई कुछ बच्चे बोल रहे थे सर जीके कैसे अपडेट करोगे इस पेनड्राइव में, तो जीके के लिए हम यूट्यूब पे सारी वीडियोस अपडेटेड करंट अफेयर डालते रहेंगे। बाकी जितने भी स्टैटिक वीडियोस है, भाई हिस्ट्री हो गया, सिविक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, वो पेनड्राइव में है। अपार्ट फ्रॉम दैट जो कैट का रिवाइज पैटर्न है जो नेक्स्ट ईयर के लिए या उससे नेक्स्ट ईयर है उसके रिगार्डिंग 200+ आवर्स की वीडियोस है। भाई मैथ्स के एक एक टॉपिक की, क्वांट की एक एक टॉपिक, एलआर डीआई इंग्लिश। तो भाई इतना करने के बाद आप 100% कॉन्फिडेंट हो जाओगे तो आपका कैट क्रैक हो ही जाएगा। तो अगर आपको ये पेन ड्राइव चाहिए तो यू कैन कनेक्ट विद मी 9958937707 इज माई नंबर और आप यहाँ पे आके बुक कर सकते हो। आपके यहाँ पे कोरियर हो जाएगी। तो कंटेंट देखना है तो कंटेंट आपको पता ही है, क्वांट, वर्बल, लॉजिकल रीजनिंग, डीआई और जनरल नॉलेज का ये सारा कंटेंट है जो आपको प्रोवाइड होगा। कोई भी डाउट आ रहा है आपको, कोई क्वेरी है तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। तो आप देखते हैं आई एम अहमदाबाद की बात करते हैं। आई एम अहमदाबाद की बात करूं तो भाई आई एम अहमदाबाद जो है वो 70% जो वेटेज है वो देता है आपकी किसको, वो देता है कैट के स्कोर को। तो भाई कैट के स्कोर को 70% वेटेज है, मतलब कैट का जो आपका स्कोर आएगा वही आपकी प्रोफाइल डिसाइड करेगा। तो काफी बच्चे कहते हैं सर मेरा क्या कहते हैं कि भाई एकेडमिक अच्छा नहीं है तो मेरा अहमदाबाद हो सकता है क्योंकि सबसे ज्यादा वेटेज जो है कैट के स्कोर को मिलती है और बाकी 30% वेटेज आपकी पूरी प्रोफाइल को मिलती है, जिसमें आपका 10th होता है, 12th होता है, उसमें ग्रेड होता है, वर्क एक्स होता है, सब होता है। तो हर साल ना ये प्रोफाइल ये सिलेक्शन क्राइटेरिया चेंज होता है, लेकिन फिर भी मैं अभी आपको अपडेटेड वाला बता रहा हूं बिल्कुल। ठीक है। अच्छा कट ऑफ की बात करूं तो भाई कट ऑफ जो जाती है जनरल के लिए लगभग लगभग 95 99 प्लस चाहिए, अनटिल अनलेस आपकी प्रोफाइल बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है कि भाई या फिर जेंडर डाइवर्सिटी है। एंड अगर मैं बात करूं भाई रिजर्व कैटेगरीज की तो रिजर्व कैटेगरी में जो है वो लगभग लगभग आपको कट ऑफ जो जाती है वो जाती है 90 के आसपास ओबीसी की। एंड अगर हम उससे भी देखें एससी एसटी कट ऑफ तो लगभग लगभग 80 के आसपास कट ऑफ जाती है जो परसेंटाइल है। तो ये परसेंटाइल आपको ध्यान रखनी है। तो 99 प्लस लाने के लिए आपको लगभग लगभग 70 मार्क्स चाहिए हर एक सेक्शन में, तो टोटल 180 200 के मार्क्स आपको चाहिए। आई एम अहमदाबाद के बाद अगर बात करूं आई एम बेंगलोर की, तो आई एम बेंगलोर जो है इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया थोड़ा सा अलग है बाकी सबसे। ये काफी ज्यादा वेटेज देता है आपके एकेडमिक्स को, आपके एकेडमिक्स को वेटेज देता है, उसके साथ ही आपके वर्क एक्स को भी देता है। उसके बाद अगर आपने कुछ और अलग कोर्स किया, कोई प्रोफेशनल डिग्री ले रखी है, भाई सीए कर रखा है या फिर किसी में आपने प्रोफेशनल डिप्लोमा किया हुआ है, उसको भी काफी ये देता है। तो इसका जो आप देखोगे तो आई एम बेंगलोर की जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी ऊपर जाती है। भाई कंपैरेटिवली चाहिए 99 प्लस ही, लेकिन इसमें वेटेज जो है वो ज्यादा मिलता है आपका एकेडमिक्स को, वर्क एक्स को, आपके ईसीए को, एक्स्ट्रा कोकुलर एक्टिविटी को। ठीक है, तो ये इस तरह से आई एम बेंगलोर आपका सिलेक्शन करता है। तो जिसके 10 12 और ग्रेजुएशन का स्कोर काफी अच्छा है, या आप किसी टॉप बिग कंपनी में काम कर रहे हो, बिग 4 में काम करते हो या बिग 3 में काम करते हो, तो आप आई एम बेंगलोर के लिए काफी अच्छी प्रोफाइल अपनी बिल्ड कर सकते हो। अगर मैं बात करूं आपसे आई एम कलकत्ता की, तो आई एम कलकत्ता जो है वो भाई 3 बोनस पॉइंट देता है। किसको देता है 3 बोनस पॉइंट? वो देता है फीमेल कैंडिडेट्स को। तो भाई यहाँ पे फीमेल्स के लिए काफी अच्छा है, वो जेंडर डाइवर्सिटी के लिए इन्होंने किया हुआ है। कट ऑफ जो है वो 95 प्लस जाती है। ठीक है, बाकी जो क्राइटेरिया है भाई वो वही है, सिमिलरली ये है कि भाई कायम कलकत्ता जो है वो बेंगलोर की तरह आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन को, आपका 10th 12th ग्रेड, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, भाई आपने सीए किया हुआ है या सीएस किया हुआ है, इसको भी काफी ज्यादा वेटेज देता है। वर्क एक्स भी कंसीडर करता है, तो पूरी प्रोफाइल बनती है। तो किसी का अगर ये चीजें अच्छी है तो वो कम कट ऑफ पे भी आईएम कलकत्ता में जा सकता है। अगर मैं बात करूं आपसे आईएम लखनऊ की, तो आईएम लखनऊ जो है उसकी भाई अलग अलग कट ऑफ आती है 3 कोर्सेज की। एक आता है पीजीपी जो उनका मेन एमबीए प्रोग्राम है, एक आता है पीजीपी एसएम, और एक आता है पीजीपी आपका एबीएम जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। ठीक है, तो इनकी जो अप्रोक्सीमेट कट ऑफ जाती है वो लगभग लगभग आप देखोगे तो 95 प्लस जाती है इस कोर्स के लिए, पीजीपी के लिए, और इन दोनों के लिए जो कट ऑफ है वो आपकी 85 प्लस जाती है। ठीक है, तो ये चीज है। अगर मैं बात करूं फीमेल कैंडिडेट्स की, तो फीमेल कैंडिडेट्स को भाई 2 एक्स्ट्रा पॉइंट मिलते हैं, यहाँ पे 2 बोनस पॉइंट मिलते हैं।
एंड अगर आपका कुछ सर्टेन क्वालिफिकेशन है, जैसे मान लो आपने कोई एक्स्ट्रा चीज करी, आप नेशनल लेवल के प्लेयर हैं या कुछ है, तो यहाँ पे आपको 3 बोनस पॉइंट मिलेंगे। तो ये जो बोनस पॉइंट है ये आपको हेल्प करता है कि आपके कम कट ऑफ पे भी आपको कॉल आ जाए। अगर हम बात करें IIM इंदौर की, तो भाई IIM इंदौर की जो कट ऑफ जाती है लगभग लगभग 90 प्लस जाती है। ठीक है दोस्तों, बहुत ज्यादा फोकस करता है IIM इंदौर आपके 10, 12 और ग्रेजुएशन स्कोर को। तो अगर आपके 10th में 90 प्लस है, 12th में 90 प्लस है और ग्रेड में आप 80 प्लस चल रहे हो, तो यू आर हैविंग अ वेरी हाई प्रोबेबिलिटी कि आपको 90 परसेंटाइल पे भी IIM इंदौर से कॉल आ जाएगी। उसके बाद जो IIM इंदौर का यूनिक पॉइंट है, वो यूनिक पॉइंट है इनका पर्सनल इंटरव्यू। भाई पर्सनल इंटरव्यू और जो इनका वैट का प्रोसेस होता है, वैट होता है आपका रिटर्न एबिलिटी टेस्ट, इसको ये बहुत ज्यादा वेटेज देते हैं भाई। 35% वेटेज ये आपके सिर्फ पर्सनल इंटरव्यू और वैट को देते हैं। तो कोई अगर अच्छा स्पीकर है या फिर आप अच्छे राइटर हो, तो यू कैन कन्वर्ट IIM इंदौर। इसके बाद अगर मैं बात करूं आपसे IIM कोझिकोड की, तो IIM कोझिकोड की कट ऑफ भी 90 जाती है, 90 से ऊपर जाती है। यहाँ पे 5% का बोनस मिलता है गर्ल्स को, जेंडर डाइवर्सिटी, एंड 2% का बोनस मिलता है आपको आपके एकेडमिक डिसिप्लिन के लिए। भाई एकेडमिक डिसिप्लिन हो गया, जैसे आप कॉमर्स से ग्रेजुएट हो या इंजीनियर हो या कुछ हो, तो इस तरह से जाता है। एंड यहाँ पे अगर आपके सेलेक्ट हो जाते हो पर्सनल इंटरव्यू के लिए, तो वेटेज काफी हाई हो जाती है पर्सनल इंटरव्यू की। तो IIM कोझिकोड जो है वो 45% वेटेज देता है आपके पर्सनल इंटरव्यू को। तो आप यहाँ पे 90 से ऊपर लाके, अगर आपका फीमेल है या आपका एकेडमिक कॉमर्स है या फिर कोई एक्स्ट्रा वो है नॉन कन्वेंशनल आपका कोई करियर, जैसे आप आर्ट से कुछ कर रहे हो या आपने कोई फैशन डिजाइनिंग कोर्स किया हुआ है, देन यू कैन कन्वर्ट IIM कोझिकोड इजीली। अगर मैं बात करूं अदर IIMs की, तो भाई अदर IIMs में जैसे मान लो IIM शिलोंग है आपका, तो IIM शिलोंग की जो कट ऑफ जाती है वो 90 जाती है, 80 पे भी ले लेता है, 85 पे भी बुला लेता है। अगर आपका डिसिपल डिफरेंट है, जैसे कॉमर्स से हो या आर्ट से हो, तो IIM शिलोंग आपको 85 पे भी बुला सकता है, प्रोवाइडेड यू आर हैविंग एवरेज या फिर अबव एवरेज 10, 12 एंड ग्रेजुएशन स्कोर। IIM रांची की बात करूं तो IIM रांची HR के लिए काफी फेमस है, तो इनकी जो कट ऑफ जाती है वो 90 जाती है। और अगर रिजर्व कैटेगरी की बात करूं तो IIM शिलोंग में रिजर्व कैटेगरी की लगभग लगभग 70 के आसपास जाती है, सेम विद IIM रांची। उसके बाद IIM रायपुर की बात करूं तो IIM रायपुर में आपको 90% चाहिए और सेक्शनल भी चाहिए, सेक्शनल आपको 80 के आसपास चाहिए होती है। और रिजर्व कैटेगरी जो है उसकी वही कट ऑफ है, 70 के आसपास वो कट ऑफ जाती है। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें IIM विशाखापट्टनम की, तो IIM विशाखापट्टनम की भी कट ऑफ लगभग लगभग 90 के आसपास जाती है। ठीक है, अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं या फिर आप आर्ट्स से हैं, तो आपको कम पे भी कॉल आ जाएगी। उसके बाद जितने भी नए IIMs हैं, IIM उदयपुर हो गया आपका, IIM नागपुर हो गया, IIM बोधगया हो गया, IIM जम्मू हो गया, तो इनकी भी जो प्रोसेस है ये लगभग लगभग सिमिलर है। एंड इसी फैशन में ये लोग शॉर्टलिस्ट करते हैं कैंडिडेट्स को। तो 90 के अगर आपके पास आपकी कट ऑफ आ गई है, देन यू विल गेट अ कॉल फ्रॉम मेजरली ऑल द न्यू IIMs। एंड कुछ कुछ जो पुराने IIMs है, जैसे इंदौर हो गया, कोझिकोड हो गया, IIM अहमदाबाद, बेंगलोर टारगेट कर रहे हो, तो अपना प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग रखो एंड साथ में कैट में 99 आप एम करके रखो। और भी अगर आपको किसी कॉलेज के लिए कट ऑफ वगैरह का पूछना है, तो यू कैन डायरेक्टली कनेक्ट मी एट दिस नंबर। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 995893770705। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कॉल मत करना, क्योंकि मैं सारी कॉल्स पिक नहीं कर पाता हूँ। ड्रॉप मी व्हाट्सएप, आई विल डेफिनेटली रिप्लाई ओवर द सेम। एंड अगर कोई और क्वेरी तो आप ईमेल भी कर सकते हो mystudybus@gmail.com को। चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, वीडियो को शेयर करना है और लाइक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स। थैंक यू।